यह वीडियो केवल शैक्षिक और सूचना उद्देश्य के लिए है। इसमें दिखाए गए केस केवल परीक्षा में आने वाले महत्वपूर्ण न्यायिक निर्णयों के रूप में प्रस्तुत किए गए हैं। इसमें दिए गए सभी केस के निर्णय केवल सामान्य जानकारी के लिए हैं। हम किसी भी कानूनी मामले में व्यक्ति की राय या निर्णय के लिए जिम्मेदार नहीं है। यह वीडियो कानूनी सलाह का विकल्प नहीं है। चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें। डिक्टेशन की गति रहेगी 100 शब्द प्रति मिनट। डिक्टेशन स्टार्ट होगी 5 सेकंड बाद। अभ्यास से कुछ भी सीखा जा सकता है और सीखने की कोई उम्र नहीं होती। विराम। ऐसी बहुत सी संस्थाएं हैं जो अपने कर्मचारियों को सिखाने के लिए नियमित सत्र आयोजित करती हैं। विराम। जिंदगी में आत्मविश्वास बढ़ाने, अपना संदेश, उद्गार या विचार स्पष्ट रूप से प्रेषित करने के लिए सही उच्चारण जरूरी है। विराम। उच्चारण और हिज्जे सुधारने के लिए मनपसंद भाषा में बढ़िया लिखा बार बार पढ़ना और सुनना चाहिए। विराम। ऐसे लोगों को सुनने की जरूरत है, जो भाषा के मामले में पहचान रखते हैं। विराम। अपनी गलतियां ढूंढने से नहीं हिचकिचाना चाहिए। विराम। पढ़ना और सुनना जरूरी है तो साथ साथ लिखना भी जरूरी है। विराम। लिखकर दोबारा जांचना लाजमी है कि ठीक लिखा या नहीं। विराम। लिखने के बाद बोलने का बार बार अभ्यास करना चाहिए। विराम। अपने खास मित्रों से आमने सामने बैठकर बात करना भी एक अच्छा उपाय है। विराम। सुधरने के लिए हर समय उम्दा होता है। विराम। पैरा। कुछ समय पहले एक नाटक के मंचन के दौरान सभी कलाकार स्थानीय थे। विराम। नाटक का पूर्वाभ्यास करवाने के लिए राष्ट्रीय नाट्य विद्यालय की एक स्नातक आई हुई थी। विराम। सुबह सुबह कुदरत के बीच, शांत जगह पर इकट्ठा होकर संवाद बोलने और शब्दों को सही उच्चारण और प्रभाव के साथ, जोर से बोलने का अभ्यास कराया जाता था। विराम। जब नाटक का मंचन हो चुका तो लगा उच्चारण ठीक और आवाज सधी हुई है। विराम। बात करने में अनुशासन और संतुलन आया है। विराम। यह भी स्पष्ट हुआ कि बिना अभ्यास के हम सभी कितने ही शब्दों का गलत उच्चारण करते थे। विराम। संजीदगी से बताया गया और समझ भी आया कि सही उच्चारण के लिए कंठ, तालु, होठ और जीभ का प्रयोग, संदर्भ और परिस्थिति के अनुसार किया जाता है। विराम। पैरा। ऐसी खबरें आम हैं, जिनसे पता चलता है कि भाषा के मामले में कई बार अलग अलग क्षेत्रों और लोगों के बीच एक अनावश्यक दूरी और यहाँ तक कि नफरत भी उगाई जाती रही है। विराम। जबकि उनकी जो भाषा है, उन्हें वह प्यारी और मीठी भी लगती है। विराम। कई इलाके ऐसे हैं जहाँ कुछ किलोमीटर के बाद ही बोली बदल जाती है। विराम। पहाड़ी इलाकों में ऐसा सामान्य तौर पर होता है। विराम। बोली के कुछ शब्द किसी व्यक्ति के व्यवहार और बोलचाल में इतने गहरे लिपट जाते हैं कि अलग ही नहीं होते। विराम। परिवार में परस्पर बातचीत में कई शब्द ऐसे होते हैं जो बचपन से ही नए सदस्य आत्मसात कर लेते हैं। विराम। सहपाठियों से गपशप में इधर के शब्द उधर चले जाते हैं। विराम। वे जैसा सुनते हैं या गलत छपा हुआ पढ़ते हैं, वैसा ही उच्चारण आत्मसात कर लेते हैं। विराम। पैरा। ऐसा माना जाता है कि अधिकांश बच्चे सभी ध्वनियों का उच्चारण 5 वर्ष की उम्र तक ठीक कर लेते हैं। विराम। मगर कई वर्ण
ऐसे होते हैं, जिन्हें सुधरने में समय लगता है, जैसे र को ड बोलना, विराम। अनेक अभिभावक बच्चों के इस तरह बोलने का हंसकर मजा तो लेते हैं, मगर बच्चे को सही बोलने के लिए प्रेरित करते हुए अभ्यास नहीं करवाते, विराम। कई लोग वयस्क या बड़े हो जाने पर भी श को स बोलते हैं, विराम। तब यही लगता है कि इनका यह गलत उच्चारण उचित समय पर सुधारा नहीं गया, विराम। तब अभ्यास करवा दिया गया होता तो सुधारा जा सकता था, विराम। अगर ऐसा कोई व्यक्ति कभी बहुत रस को बहुत रस कहे तो बात का अर्थ ही बदल जाएगा, विराम। श को उच्चारण तालु से होता है, जबकि स का उच्चारण करते समय जीभ दांतों को छूती है, विराम। अनेक बार उच्चारण में एक बिंदी लगकर या हटकर शब्द के अर्थ बदल देती है, विराम। खासतौर पर हिंदुस्तानी बोलते समय ज़्यादा ख्याल रखना पड़ता है, विराम, क्योंकि उसमें उर्दू भाषा के भी काफ़ी शब्द होते हैं, जिनमें बिंदी यानी नुक्ते का बहुत महत्व रहता है, विराम। इसलिए ख्याल रखना पड़ता है, विराम। किसी भी भाषा को विशिष्ट बनाने की कोशिश करने वाले लोग भी काफ़ी हद तक नुकसान करते हैं, विराम। पैरा उच्चारण को न सुधारने, न संवारने देने में वैसे लोग का खास दखल है, जो अपनी क्षेत्रीय और स्थानीय मानसिकता में फंसे रहते हैं, विराम। अनेक को तो छोटी की और बड़ी की का अंतर पता नहीं है, विराम। लाखों लोग ऐसे हैं जो दिन रात दुनिया की सबसे बड़ी किताब फेसबुक की पृष्ठ बढ़ाने में सहयोग कर रहे हैं, लेकिन उन्हें शब्दों के सही हिज्जों से कोई वास्ता नहीं है, विराम। उन्हें तो दुनिया में सबसे पहले कुछ लिखकर सोशल मीडिया पर डालना है, विराम। उन्हें यह देखने का समय नहीं है कि उन्होंने जो लिखा, उससे किसी शब्द के अर्थ का अनर्थ तो नहीं हो गया। अंग्रेजी कुछ लोगों की शान है, विराम। टीवी चैनलों की क्वेरियों में उगे हुए कुछ प्रस्तुतकर्ताओं को शब्दों के उचित चयन, मात्राओं और उच्चारण से बहुत कम वास्ता है, विराम। जैसा वे पढ़ और बोल रहे होते हैं, वैसा ही लिख भी रहे होते हैं, विराम। उन्होंने सूचनाओं की महत्वपूर्ण दुनिया में आने से पहले अभ्यास को बेहोश करके ही रखा, विराम। चैनलों को पहले मुनाफा चाहिए, उन्हें खबरों की उचित भाषा से कोई सरोकार नहीं रहा, विराम। विज्ञापनों की भाषा का हाल खस्ता है, विराम। सवाल यह है कि ऐसे लोग खुद को क्या सिखा रहे हैं और प्रतिस्पर्धा की दुनिया में क्या करेंगे, विराम। महिला दिवस पर बड़ी बड़ी बातें समाज पर नहीं होती हैं, विराम। कितनी ही ऐसी घटनाएं हैं जो खबरों का हिस्सा नहीं
बन पाती हैं विराम। कितनी ही बार महिलाओं को अपमान का घूंट पीकर रह जाना पड़ता है कौमा। न जाने कितनी बार डर की वजह से रास्ते बदलने पड़ते हैं कौमा। न जाने कितनी ही बार बदनामी के भय से चुप्पी साधनी पड़ती है विराम समाप्त।